ये हम नीचे को और खूबसूरत वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं। 3 वाटरफॉल की सीरीज़, एक ऊपर वाली वाटरफॉल की, एक ये वाली है और एक अभी ये ट्रैक है, इसका पानी में हम जाएंगे। नीचे एक बहुत बड़ी वाटरफॉल है, इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं। खूबसूरत पॉइंट, मेरे दोस्त एक पौंड में जा रहे हैं। मौसम पानी गहरा है, हाँ आगे गहरा है। ये है जी बड़ी ज़बरदस्त वाटरफॉल और ऐसी खूबसूरत वाटरफॉल बहुत ही कम है पाकिस्तान। देख सकते हैं ये खतरनाक जगह पर मैं खड़ा हूँ। नीचे देखिए दोस्त हैं मेरे भाई साहब, ये ऊपर बैठे हैं। वाटरफॉल पे खड़े हैं। एक्चुअली ये कास्केड है। कास्केड का मतलब ये होता है कि जो वाटरफॉल डायरेक्ट ना गिरती हो बल्कि रॉक के साथ से होकर पानी आ रहा हो। और ये जो है वो दरिया स्वां का ही एक कोर्स है। एक्चुअली दरिया स्वां जो है वो पतियाटा के करीब से पहाड़ों से निकलता है, मुख्तलिफ नदी चश्मों का पानी जमा होकर दरिया स्वां बनता है। फिर वो बिस्सा 1 वाटरफॉल, बिस्सा 2 रास्ते में भी हम देख कर आए हैं और ये बिस्सा 3 है। फिर यहाँ से सिमली डैम की तरफ जाते हैं, ये दरिया जो है, और सिमली डैम से होता हुआ फिर ये पोटोहार में बहता हुआ बिलाखिर मखड के करीब जाकर दरिया सिंध में गिर जाता है। ये सबसे पुराना दरिया है पोटोहार का और वर्ल्ड ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन यानी कि 1 लाख साल पुराने इंसानी तहजीब के आसार भी इस दरिया के किनारे से हमें मिले। बहुत शुक्रिया। हाँ जी भाईजान, कैसी लगी आपको अबशार? सबसे पहले देख के आए अभी बिस्सा 1 वाटरफॉल, उसके बाद फिर थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया हमने बिस्सा 2 पे। अब ये बिस्सा 3 वाटरफॉल है, तो ऊपर डॉक्टर साहब खड़े हैं। काफ़ी पसंद आई है सबको ये जगह। इंशाल्लाह दोबारा भी आएंगे। दोबारा आएंगे, लेकिन एक मेहरबानी करें कि
सलीम भाई को भी बता दें कि मेहरबानी करके शापरों को यहाँ ना लाए। शापर यहाँ पे आते हैं तो वो अपने सारे शापर पानी के अंदर डाल देते हैं। अब चेक कर सकते हैं आप, देखें जरा अपने सराउंडिंग में कोई कागज़, कोई कूड़ा वगैरह, कोई शापर आपको नज़र नहीं आ रहे हैं। बिल्कुल वैसे। ये बिसा वाटरफॉल नंबर 3 है, वो सामने मेरे दोस्त खड़े हैं। बड़ी ज़बरदस्त वाटरफॉल है ये, इसका पानी इंतहाई साफ़ है यार। सामने ये जी दोस्तों हम पहुंच गए हैं बिसा वाटरफॉल नंबर 3 और वो सामने मेरे दोस्त खड़े हैं वाटरफॉल के पास। बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है। इसका पानी ये देखिए ज़रा, बिल्कुल साफ़ सुथरा, यहाँ ना बंदा और ना बंदे की ज़ात, इसी वजह से इसका पानी भी साफ़ है। और ये वाटरफॉल ये आपके सामने इंतहाई बेहतरीन वाटरफॉल है। ये मेरे दोस्त खड़े हैं सामने, आज इन्होंने जैकेट भी पहनी है। हाँ जी भाईजान, आप पहली बार आए, कैसी लगी आपको ये वाटरफॉल? बहुत ज़बरदस्त वाटरफॉल है और इतनी बड़ी वाटरफॉल पिंडी इस्लामाबाद के गुरदनवा में आपको कहीं नहीं मिलेगी। और मेरे ख्याल से हार्डली 70 मिनट में हम यहाँ पर पहुँचे हैं फैज़ाबाद चौक से। अच्छा, माशाल्लाह, अच्छी जगह है। चले, ये बिसा 3 वाटरफॉल है जी। बिल्कुल, इससे पहले हम 2 देख चुके हैं जी। बिल्कुल ऐसे ही, बहुत शुक्रिया। जोड़े शाबा शाबा। ये मेरे दोस्त जी ये आ रहे हैं सामने। ये है बिसा वाटरफॉल नंबर 3, ज़बरदस्त। कैसा लगा भाई? ज़बरदस्त। पाँव तो नहीं लग रहे नीचे? नहीं। याद पाँव नहीं लग रहे। ये कोई ज़िंदा लाश नहीं है जी, ये मेरे दोस्त हैं जो पानी के मज़े ले रहे हैं।
ये खूबसूरत वाटरफॉल है जो आप दोस्तों ने पहले नहीं देखी होगी। और ये भी जिंदा लास्ट में आपका लंगोटी। हाँ, ये हमारा लंगोटिया यार, इसको भी आप और से देख लें। ये बिसा वाटरफॉल नंबर 3।